हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और इस वीडियो में मैं हेवल्स 5-in-1 किट का रिव्यू करने वाली हूँ। बेस मशीन जिसमें अपन को ये ऑन ऑफ का बटन है और ये लाइट है जो अपन को लाइट शो करेगी ऑन होने पर, और ये दोनों बटन्स को दबा करके अपन को बाकी इन तीनों अटैचमेंट्स को अपन को लगाना है इसके ऊपर, इस छेद के अंदर बटन दबा करके। ठीक है, तो बालों पे किसी भी तरह का हीटिंग इफेक्ट देने से पहले बालों को प्रोटेक्शन लगाना ज़रूरी है। जैसे कि मैं यूज़ कर रही हूँ पतंजलि का एलोवेरा जेल, अपन यूज़ कर सकते हैं, दैट इज़ वेरी गुड। और या फिर किसी भी तरह का हेयर स्प्रे, जो भी मार्केट में हेयर स्प्रे है वो हेयर स्प्रे अपन यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा सा and now we are ready for curling and straightening and crimping and everything। इसको अपन ने कनेक्ट कर दिया है, ऑन हो गया है। अब अपन स्ट्रेटन करते हैं छोटी सी। देख सकते हैं स्ट्रेटन है। अपन इसके अंदर से ये निकाल लेंगे और ये देखा आपने, एक साइड क्रिम्पर है एक साइड स्ट्रेटनर है, तो क्रिम्पर की साइड से अपन लगा देंगे इस तरीके से। क्रिम्प करेंगे इससे। देखिए क्रिम्प्स इस तरह से, आप चाहें तो थोड़े बालों में क्रिम्प करें या फिर आप पूरे बालों में क्रिम्प करके अपना लुक बना सकते हैं। इससे बॉल बाउंसी अपन कर सकते हैं, कोम टाइप से करना है इसको। इस तरह से पूरे बालों को करना है, थोड़ा टाइम लगेगा और पूरे बाल जो है एकदम बाउंसी बाउंसी वाली फील देगी। बाउंसी हेयर, ये जो अटैचमेंट है इसको हटाने के बाद जो हमें दिखेगा वो है लूज कर्ल्स के लिए, जिसमें इसको ऐसे करके आप इसमें बाल उलझा सकते हो और फिर कर्ल कर सकते हो। तो मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये है लूज कर्ल्स से लेकर के टाइट कर्ल्स, स्टोन से अपन कर सकते हैं। तो इसमें अपन कर्ल्स को इस तरह से बांध देंगे। कुछ समय तक के लिए रखेंगे। इसके ऊपर जो ये प्लास्टिक टिप है ये गर्म नहीं होती, तो ये हाथ, यहाँ पे अपन हाथ लगा सकते हैं प्लास्टिक टिप पर, यहाँ तक बाल लेकर के आ सकते हैं। इस तरह से अपन इसको कर सकते हैं। हम इसको रखेंगे थोड़ी देर के लिए। तो खींच लेंगे पीछे की ओर और अपन देखेंगे, इसको थोड़ा सा ऐसे होल्ड करेंगे थोड़ी सी देर। और ये देखिए कितना प्यारा कर्ल आया है, कितना प्यारा कर्ल है, स्मॉल कर्ल। तो इस तरह के कर्ल्स आ जाएंगे, इस तरह से अपन कर सकते हैं। कैन यू सी दिस, कितना प्यारा कर्ल है।
please subscribe my channel and please ये जो है हैवल्स 5-in-1 किट मैंने लिए 1699 में लिया था अमेज़ोन से दिवाली सेल में। तो आपको भी ये दिवाली सेल टाइप में इजी प्राइसेस में मिल जाएगा। अभी भी ये 2000 में ही है और एक खाली आप किसी भी कंपनी का लोगे तो आपको खाली कर्लर भी आपको 1500 समथिंग का पड़ता है, लेकिन अब आपको 1699 में कर्लर, स्ट्रेटनर, क्रिम्पर, बालों को हैवी दिखाने वाला जो है वो इस तरह से 5 चीज़ें आपको मिल जाती हैं इसके अंदर। 5-in-1 kit, that is we have straightener, crimper, 19 mm curler and conical curler for tight curls and brush comb for heavy hair look। तो ये पांचों चीज़ें आपको मिलती हैं 1699 और नियर बाय 2000 के अंदर। तो डेफिनेटली it's something you should really buy। Please subscribe to my channel।